जंगल के पास एक धूप वाले रसोई घर में बड़ा सा तोतोरो अपने दिन का सबसे पसंदीदा काम कर रहा था, खाना बनाना। वह एक बड़े से चाकू से लाल लाल टमाटरों को सावधानी से काटता है, फिर उन्हें उबाल रहे मशरूम और टोफू के सूप में मिलाता है। सूप का स्वाद चखकर वह खुशी से गुनगुनाता है। अगले पल घास की कलियां डाली जाती है। आखिर में एक कढ़ाई में वह रंग बिरंगी सब्जियों मकई, गाजर, मीट के साथ फ्राइड राइस तैयार करता है और ऊपर से थोड़ी सी सॉस डालता है। जब भोजन तैयार हो जाता है, तोतोरो खुशी से मेज पर बैठ जाता है। वह लजीज भुने हुए मांस और फ्राइड राइस का एक बड़ा निवाला लेता है और फिर अपनी कोल्ड ड्रिंक का एक घूंट पीता है। उसका पेट भरा हुआ और चेहरा संतुष्ट है।